मॉर्निंग, जय श्री राम, राधे राधे। आप सभी को एक नए ब्लॉग में आप सभी का स्वागत करती हूँ। सुबह के बज गए हैं, आज 11 बजने वाले हैं और हम बोले मैं खड़ा रख दे बनाऊँ थो बड़ा तो आवे चाहिए यार। हम बना दे साइकिल, ये रही की साइकिल। तो हेलो फ्रेंड्स, मेरी मम्मी बना रही है साइकिल। मेरी चैन उतर गई है इसकी। और ये देखो कुल्लू की साइकिल, मतलब भाई की मेरी छोटी सी। ये है मेरी। ये चैन बहुत गलत से उतर गई, वो गलत जगह उतर गई। ओह माय गॉड, ये देखो उतर गई चैन, फंस गए। ओ आते जल्दी बनेगी। इधर से दिखाते हैं, ये देखो इधर की, ये देखिए उतर गई थी पूरी, ये फंस गई है इधर में, उतर चुकी है दीदी। ये देखिए। और इसकी पहिए उठी रहती है क्योंकि ये बेकार हो गई। अपनी भाषा बात करो गाँव वाले। और ये लड़का देखिए जो मेरा पैर पकड़ रहा है, ये देखो। छोड़ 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 गिर जाए दीदी, छोड़ छोड़ पैर टूट छोड़ो छोड़ो छोड़ो, अरे जल्दी छोड़ो छोड़ो, छोड़ दो, छोड़ो। ये देखो फिर से उतर गई इसकी डिग्गी। अरे देखो, ये देखो, ये नहीं चला पाओगे आप। ऐसे नहीं, बैठ के अपनी वाली तरह। तुम्हारा स्कूटर है, इनके स्कूटर में बजता भी है। ये देखो बज रहा है, देखा? गाना बाजा, तुमको गाना नहीं बाजा। हाँ, भैया वाले में गाना बाजत, काव्य वाले में गाना नहीं बाजत। वैसे भी ये टूट चुकी है, तो बेयार है उतरी टूट चुकी है। छोड़ो छोड़ो साइकिल, तो इसका गाना, इसकी साइकिल मुझको बहुत अच्छी लगती है। ये देखो उल्टा कर दिया। मम्मी इसको उल्टा क्यों कर दिया? इसको उल्टा क्यों कर दिया? इसको उल्टा क्यों कर दिया? उल्टा चक्कर में उल्टा ही चला दे, बस बनन नहीं गया। चैन लग रही है उतर के। आओ प्रसाद दे दी बंदर कहीं का। देखिए चैन उतर गई थी, चढ़ गई। चढ़ गई। इधर आगे की चढ़ गए, ठीक चलाओ। आप पीछे चढ़े। ये देखो इधर से दिखा रहा है आपको, पीछे चढ़ावे देखो बंदर मामा। ये देखिए चढ़ रही है। ये चढ़ गया आगे दे, पहले चढ़ जाए मैंने पीछे चढ़ जीते। ले आगे चढ़ी तो पीछे उतर गया, पीछे चढ़ाओ तो आगे उतर जात। ढील है। देखो साइकिल की चैन उतर गया, बना दिए। 80 साल का एक्सपीरियंस है साइकिल। अब भैया फिर उतर जाइए, चलता ही नहीं। इसमें मैं नहीं चला पाती। ये खराब है, ये वाली नहीं उधर वाली है। उधर कहा था मैंने साइकिल में धक्का दियो। चलाओ जा इसे चलाओ। कहा था ये टूट है तो हैं ले उनका बना दे। अब मैंने कुछ नहीं टूटा है, झूठ वाला था। अब पता चले ऐसे होता है, वैसे हुआ था भैया। कहाँ जी है दीदी साथे दालमोट खाए? अब तो बाबा लाया रहा, खाया नहीं रहा दालमोट। और बताओ, बोले रहा को धक्का दिए। हम भैया धक्का वक्का ना दे। अब इनकी साइकिल चलाई। ए चोर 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 उतरा चोर। दीदी साइकिल चलाते उतार जावा। चलाए नहीं पावत, थाम पावत, अपन नहीं चलावत, उनकी चलावत हैं।
वहाँ उल्टा उल्टा चला आवाज है। कहाँ चली हो? एक ही पहिया नहीं रुका था, चार पीछे वाली। आवा तो दीदी आई के देखो। लाल तोता इधर हरा तोता। कब यू लाल तोता। चला नहीं पाओ धनगावत तब। मुन्नी, ओ मुन्नी, लाल पट्टे कहाँ है? भैया लाल तोता कहाँ? लाल तोता इधर, लाल तोता यू हरा तोता। शैतान बच्चा है। अपनी चलाओ ना भैया। तुम आओ काव्या रखी हो जाए। चलो अंदर चली समझा रहे हैं। चलो साइकिल रो इधर रखो ने, बरसी तो भीज जी। और ये दैया बलूधर महाराज बन जाती। दुकान लग गई है देखो। अब चलो अंदर, कन्ना उन्ना ले पैसे। चलो बड़े ना भैया। हाँ अब नहीं बड़े हो जा। अब को चलो मैं पत्ती चाना दें। गुड मॉर्निंग। शेयर करेंगे अभी के ब्लॉग में। आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री राम। दोपहर शाम के बज गए हैं 7 और हम जा रहे हैं बच्चों को तुलसी पिलाने, क्योंकि आज पूरा दिन और रात में भी जुकाम था बहुत ज़्यादा अभ्यांश और अनिका का। तो जा रहे हैं उनको तुलसी पिला देंगे, जिससे कि जल्दी ठीक हो जाता है। तो दिन में 2-3 बार देंगे तो और रात में खांसी नहीं आएगी। तो तुलसी हम हल्का सा गर्म पानी रखकर उसमें हम तुलसी की पत्ती डाल देंगे। ये अच्छे से पक जाने के बाद इसमें हम थोड़ा सा हनी डालेंगे। हनी नहीं है तो आप ऐसे ही दे सकते हैं बच्चों को, लेकिन बच्चे इसे नहीं खाते हैं के लिए हनी डाल देते हैं, जिससे हल्का सा मीठा लगे। फिर इसको हम छान लेंगे। तो जो छानने के बाद जो हम बच जाता है, बच जाए तुलसी, तो उसको हम चाय में डाल देंगे, जिससे कि चाय का भी स्वाद आ जाएगा और ये ख़राब भी नहीं होगी। तो इसको हम चाय में डाल देंगे। तो आज का ब्लॉग हमारा यही था, आप लोग के साथ शेयर किए हैं। तो सुप्रिया वर्मा का प्यार भरा नमस्कार, और इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और आज हमने बहुत सारे काम किए हैं सुबह से लेकर शाम तक। सुबह भी आज हम अपने पुराने समय पर उठते हैं और गरम गरम बच्चों को दे देंगे, जिससे कि वो अच्छे से खाकर ठीक हो जाए। देखिए चलिए, खांसी जो रात भर आता हूँ ले। अच्छी लागत है तो खा लियो। लियो पकड़ाओ जल्दी ले। 100 से ज्यादा लोगों के बाल झड़ने लगे। धोए नहीं इनका खसरात का है। ले खसरा का ले भैया जल्दी ले। ठीक है, खांसी ज़्यादा होता है और उनके ले। अब अच्छी नहीं लगा, 3-4 जो नहीं खाए बस।